मिस्टर विशाल, आपका फोन बज रहा है, प्लीज फोन उठाइए। मिस्टर विशाल, आपका फोन बज रहा है, प्लीज फोन उठाइए। मिस्टर विशाल। हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइज कैसे हो? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे और बढ़िया होंगे। तो गाइज आज के इस शानदार वीडियो के अंदर मैं सिखाने वाला हूँ आपको विशाल नेम की इंट्रो। तो गाइज अगर आपका नाम विशाल है तो गाइज आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करना। गाइज विशाल नेम की इंट्रो बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर यहाँ पर गूगल पेज ओपन कर लेना होगा। गूगल ओपन होने के बाद गाइज आपको सर्च में लिख देना होगा FDMR। गाइज ये एक वेबसाइट है, यहाँ पर आपको सर्च कर देना होगा FDMR। अब DMR लिखने के बाद कहीं जो फर्स्ट वाली वेबसाइट आ जाती है इस पर आपको गाइस क्लिक कर देना है। क्लिक होते ही इसका आपको न्यू इंटरफेस देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर गाइस आपको ऊपर सर्च बार का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर गाइस आपको क्लिक कर देना है। क्लिक होते ही आपके सामने यहाँ पर अभी आपका नाम लिख देना है विशाल। तो चलिए मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ विशाल। विशाल लिख कर गाइस आपको यहाँ से सर्च कर देना है। सर्च करोगे तो आपके सामने यहाँ पर देखिए विशाल आपका फ़ोन बज रहा है, प्लीज़ फ़ोन उठाइए। तो गाइस आपको यहाँ पर इस रिंगटोन पर गाइस क्लिक कर देना है। क्लिक होते ही आपको इस तरह से फिर से इसका न्यू इंटरफेस खुल कराएगा। अभी आपको इस तरह से नीचे स्लो डाउन करते जाना है। यहाँ पर आ जाएगा एक डाउनलोड का ऑप्शन, गाइस इस पर आपको टच कर देना होगा। टच करते ही रिंगटोन आपके सामने स्टार्टिंग हो जाएगी MP3 के अंदर। मिस्टर विशाल, आपका फोन बज रहा है, प्लीज फोन उठाइए। मिस्टर विशाल, आपका फोन बज रहा है, प्लीज फोन उठाइए। तो देखिए अभी इसको MP3 के अंदर डाउनलोड करने के लिए 3 बिंदु पर टच कर देना होगा। डाउनलोड का ऑप्शन है कि इस पर आपको टच कर देना होगा। ये आपके फ़ोन की ऑटोमेटिक MP3 के अंदर गाइड डाउनलोड हो जाएगी। तो ये गाइड मेरे फ़ोन के अंदर MP3 के अंदर डाउनलोड हो चुकी है। तो गाइड आपको वापस बैक वाला बटन दबा लेना है और फिर से आपको न्यू रिंगटोन और डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर और आपको देख रही है मिस्टर विशाल जी प्लीज पिकअप द फोन। विशाल जी आपको कोई याद कर रहा है, आपको बहुत सारे रिंगटोन आपको देखने को मिलेगी। तो गाइस आपको यहाँ से एक एक करके रिंगटोन आपके फ़ोन के अंदर डाउनलोड करते जाना है और अपने फ़ोन के अंदर गाइस सेट करते जाना है। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा हो आप हमें कमेंट करके एक बार ज़रूर बताएं। और गाइस अगर आपका नाम विशाल नहीं है और आप इस तरह से रिंगटोन सीखना चाहते हो और रिंगटोन मेरे फ़ोन में अंदर बनाना चाहते हो तो गाइस आप मुझे कमेंट अपने नाम के साथ गाइस कर देना होगा। नेक्स्ट वीडियो गाइस आपका मैं यहाँ पर बना दी जाऊँगा और आप अपने फ़ोन के अंदर सेट कर लेना होगा। तो गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब के लिए ओके बाय।